देखो भैया, मैंने नोट किया है कि कुछ लड़के होते हैं जो इतने बदतमीज होते हैं। वो पता है क्या करते हैं? उनको अगर छींक आ जाए ना, तो अगर उनके सामने उनकी फैमिली बैठी हुई हो या फिर कोई और भी हो, तो इतनी बुरी तरीके से छींकते हैं कि कोई तमीज ही नहीं है। अब लड़की को देखा कभी छींकते हुए? अब जरा इस वीडियो को देखना। और हम लड़के देखो क्या हरकतें करते हैं। नहीं यार, लड़कों क्या कोई तमीज नहीं है, हैं? अबे अपनी इज्जत बनाओ, कुछ बनाओ। क्यों? हाचो! एक मिनट, कहाँ जा रहे हो? लाइक कौन करेगा? लाइक तो करो। और हाँ, शेयर करना मत भूलना। शेयर करना और एक प्यारा सा कमेंट कर देना। ओके, और सबसे अहम चीज, सब्सक्राइब कर देना।